ପିଲାମାନେ ଆଜି ଆମେ ପଢ଼ିବା ଆମର ମାଧ୍ୟମିକ ଜ୍ୟାମିତିର ପ୍ରଥମ ଅଧ୍ୟାୟ କ'ଣ ଜ୍ୟାମିତିରେ ସାଦୃଶ୍ୟ ତ ସାଦୃଶ୍ୟ ପଢ଼ିବା ଆଗରୁ ଆମେ କ'ଣ ଜାଣିବା ନା ସର୍ବସମତା ବିଷୟରେ ଟିକେ ଜାଣିବା ତ ପୂର୍ବ ଶ୍ରେଣୀରେ ଆପଣମାନେ ସର୍ବସମତା ବିଷୟରେ କିଛି ପଢ଼ିଛନ୍ତି ସର୍ବସମତା କାହାକୁ କହିବା ନା ତ ଦୁଇଟି ବସ୍ତୁର ଆକାର ଆଉ ଆକୃତି ସମାନ ହେଲେ ଆମେ ତାକୁ ସର୍ବସମତା ବା ସର୍ବସମ ବସ୍ତୁ ଦୁଇଟି ସର୍ବସମ ବୋଲି କହିବୁ ଆଉ ସର୍ବସମ ଗୁଣକୁ ଆମେ ସର୍ବସମତା କହିବୁ ତ ସେହିପରି ଆମେ ଏଠି କ'ଣ ପଢ଼ିବା ନା ସାଦୃଶ୍ୟ ପଢ଼ିବା ଜ୍ୟାମିତିରେ ସାଦୃଶ୍ୟ ସାଦୃଶ୍ୟ କାହାକୁ କହିବା ତ ଏଠି ତାର ମୁଁ ସଂଜ୍ଞା ଲେଖିଛି ସାଦୃଶ୍ୟର ଦୁଇଟି ବସ୍ତୁର ଆକୃତି ସମାନ ହେଲେ ବସ୍ତୁ ଦୁଇଟିକୁ ସଦୃଶ ବସ୍ତୁ କହିବ ଦୁଇଟି ବସ୍ତୁର ଆକୃତି ସମାନ ଆକାର ଅଭିନ୍ନ ଥାଇକି ଯଦି ସରି ଆକାର ଅଲଗା ଥାଇକି ଯଦି ଆକୃତି ସମାନ ରହୁଛି ଦୁଇଟା ବସ୍ତୁର ତ ସେ ଦୁଇଟାକୁ ଆମେ କ'ଣ କହିବା ନା ସଦୃଶ ବସ୍ତୁ କହିବ ସର୍ବତକ ଉଦାହରଣ ସ୍ୱରୂପ ଦୁଇଟା ତ୍ରିଭୁଜରେ ମୁଁ ଅଙ୍କନ କରିବି ଏଇଠି ପ୍ରଥମ ତ୍ରିଭୁଜର ଆକାର କ'ଣ ଛୋଟ ଆକାର କିନ୍ତୁ ଦ୍ୱିତୀୟ ତ୍ରିଭୁଜର ଆକାର ବଡ଼ ଆକାର କିନ୍ତୁ ତ୍ରିଭୁଜ ଦୁଇଟି ଯାକ କ'ଣ ଦୁଇଟି ଯାକ ତ୍ରିଭୁଜ ମାନେ ସେମାନଙ୍କର ଆକୃତି ସମାନ ଅଛି ତେଣୁ ଏଟାକୁ ଆମେ କ'ଣ କହିବା ନା ସଦୃଶ ତ୍ରିଭୁଜ ବୋଲି କହିବା ତ୍ରିଭୁଜ ଦୁଇଟାକୁ କ'ଣ କହିବା ସଦୃଶ ତ୍ରିଭୁଜ ବୁଝାହେଲା ସେଥିପାଇଁ ସଂଜ୍ଞା କ'ଣ କହିଲା ନା ଦୁଇଟି ବସ୍ତୁର ଆକୃତି ସମାନ ହେଲେ ବସ୍ତୁ ଦୁଇଟିକୁ ଆମେ ସଦୃଶ ବସ୍ତୁ କହିବୁ ଆଉ ସଦୃଶ ଗୁଣକୁ ଆମେ ସାଦୃଶ୍ୟ କହିବୁ ତାଙ୍କର ସଦୃଶ ଗୁଣ ଯେଉଁ ଗୁଣ ଦୁଇଟା ପାଇଁ ସେମାନେ ସମାନ ହେଉଛନ୍ତି ବା ସଦୃଶ ବୋଲି ଆମେ ତାଙ୍କୁ କହୁଛନ୍ତି ସେ ଗୁଣଟାକୁ ଆମେ କହିବା ସାଦୃଶ୍ୟ ବୁଝିଲା ତ ବର୍ତ୍ତମାନ ଆମେ ଯାଇକି ଆଗକୁ ବଢ଼ିବୁ ଚାଲନ୍ତୁ ମୁଁ ସର୍ବସମ ସାଦୃଶ୍ୟ ବିଷୟରେ ଆପଣମାନଙ୍କୁ ଆଉ ଟିକେ କ୍ଲିୟର କରାଇଦେଉଛି ତ ସର୍ବସମ କାହାକୁ ହେଲା ବା ସର୍ବସମତା ଦୁଇଟି ବସ୍ତୁର ଆକାର ଆଉ ଆକୃତି ଯଦି ସମାନ ହୁଏ ତାହେଲେ ଆମେ ତାକୁ କହିବା ସର୍ବସମ ବସ୍ତୁ ଆଉ ସେ ସର୍ବସମ ଗୁଣକୁ ଆମେ କହିବା ସର୍ବସମ ଉଦାହରଣ ସ୍ୱରୂପ ଦୁଇଟି ବର୍ଗଚିତ୍ର ଏଠି ମୁଁ ନେଲି ତ ଦୁଇଟି ଯାକ ବର୍ଗଚିତ୍ରର ଆକୃତି ଆଉ ଆକାର ପ୍ରାୟ କ'ଣ ସମାନ ତେଣୁ ଏ ଚିତ୍ର ଦୁଇଟିକୁ ଆମେ କହିବା ସର୍ବସମ ଚିତ୍ର ବୁଝିଲେ ନା ନାହିଁ ସର୍ବସମ ଚିତ୍ର କିନ୍ତୁ ସାଦୃଶ୍ୟ କ'ଣ କହିଲେ ନା ଦୁଇଟି ଅଭିନ୍ନ ଆକୃତିର ବସ୍ତୁକୁ ଆମେ କହିବା ସଦୃଶ ବସ୍ତୁ ଅଭିନ୍ନ ଆକୃତି ମିନ୍ସ ଆକୃତି ସମାନ ଥିବ ଆକାର ହୁଏତ ଅଲଗା ହେଇପାରେ କିନ୍ତୁ ଆକୃତି ସମାନ ଥିବ ତାହେଲେ ସେ ବସ୍ତୁ ଦୁଇଟାକୁ ଆମେ କହିବା ସଦୃଶ ବସ୍ତୁ ଆଉ ସେ ସଦୃଶ ଗୁଣକୁ କହିବା ସାଦୃଶ୍ୟ ଫର ଏକ୍ସାମ୍ପଲ ଏଠି ଗୋଟେ ଛୋଟିଆ ବର୍ଗଚିତ୍ର ମୁଁ ନେଲି ଆଉ ଗୋଟିଏ ବଡ଼ ଆକାର ବର୍ଗଚିତ୍ର ନେଲି ତ ଏଠି ବର୍ଗଚିତ୍ର ଦୁଇଟାରେ କ'ଣ ଗୋଟାକର ଆକୃତି ଛୋଟ କିନ୍ତୁ ଆଉ ଗୋଟିଏର ସରି ଗୋଟାକର ଆକାର ଛୋଟ କିନ୍ତୁ ଆଉ ଗୋଟିଏର ଆକାର ବଡ଼ କିନ୍ତୁ ଆକୃତି କ'ଣ ସମାନ ଉଭୟ ଚିତ୍ର ଗୋଟେ ଗୋଟେ ବର୍ଗଚିତ୍ର ତେଣୁ ଚିତ୍ର ଦୁଇଟାକୁ ଆମେ କହିବା ସଦୃଶ ଚିତ୍ର ବା ସଦୃଶ ଏଠି ଦୁଇଟା ଚିତ୍ରକୁ ଆମେ କହିବା ସଦୃଶ ଆଉ ଏମାନଙ୍କ ସଦୃଶ ଗୁଣକୁ କହିବା ଆମେ ସାଦୃଶ ବୁଝିଲା ଠିକ ଅଛି ତେବେ ବର୍ତ୍ତମାନ ଯିବା ଅନୁପାତ ସମାନୁପାତ ଆପଣମାନେ ପୂର୍ବ ଶ୍ରେଣୀରେ ବି ପଢ଼ିଛନ୍ତି ଅନୁପାତ ଆଉ ସମାନୁପାତ ବିଷୟରେ ତ ତାର କିଛି ପ୍ରୟୋଗ ଏଠାରେ ଆମେ ଦେଖିବା ଜ୍ୟାମିତିରେ ଅନୁପାତ ସମାନୁପାତର ପ୍ରୟୋଗ ବୁଝାହେଲା ତ ଯଦି ଆମର ଏ ବି
सी आउ डी चार डी धनात्मक समानुपाती हो चंदी तेहले A by B is equal to C by D. तो हमें आज जब समान पत्र बोले नहीं होंगे A B C D जब चार के समान पत्र होंगे तो हम कौन कौन करते होंगे? बाहर तारे कौन होगा? A by B is equal to C by D होगा। तो जामित रहा मैं यहाँ पर प्रयोग करके इन दिक्कत में सेमेस्टर की आगे ना पढ़े। तो हमें जान जो भी त्रिभुज का क्षेत्रफल है इक्वल टू कौन होगा ना त्रिभुज जो भी कौन होगा ना हाफ इनटू भूमि का दर्घ्य इनटू ऊंचाई हाफ इनटू भूमि का दर्घ्य इनटू ऊंचाई तो मने करो माने करो आमे कोन कोले ना एटी दीटा त्रिभुज नेले माने करो त्रिभुज 1 रो भूमि हला कोन b1 ओ उच्चता हला कोन h1 माने करो त्रिभुज a करो भूमि होची b1 आ उच्चता होची h1 त त्रिभुज 1 रो क्षेत्रफल कोन हो ना क्षेत्रफल हो कौन हाफ इनटू बी वन इनटू एच वन बी वन इनटू एच वन सही पड़ी त्रिभुज दुई रो भूमि नेले बी टू और उच्चता नेले कौन एच टू बुझला त्रिभुज दुई रो बा त्रिभुज टू रो भूमि नेले बी टू और उच्चता नेले एच तो त्रिभुज टू रो क्षेत्रफल कौन हो क्षेत्रफल कौन हो हाफ इनटू बी टू इनटू एच टू हाफ इनटू बी टू इनटू एच तो देखिए बात मानकर कौन है ऐसे ना त्रिभुज द्वारा उच्चता समान है मानकर कौन है ना एच वन इज इक्वल टू एच टू है कौन है ना एच वन इज इक्वल टू एच टू के मैंने तो एक है दीप्ति जगह त्रिभुज रहो क्षेत्रफल रहो अनुपात कौन हो ना त्रिभुज एक रहो क्षेत्रफल रहो अनुपात और क्षेत्रफल बाय त्रिभुज दुई रहो क्षेत्रफल इज इक्वल टू कौन हो ना हाफ इनटू बी वन इनटू एच वन बाय हाफ इनटू बी टू इनटू एच बुझले तो जेतो हमारा ये उच्चता दुटी जगह समान अच्छी एच वन इज इक्वल टू एच टू अच्छी तो ये मुझे कौन लिख पारि ना इज इक्वल टू हाफ इनटू b1 into h1 by half into b2 into h1 तो इधे हमारा हाफ का हाफ हमें काट देवा h1 को h1 काट दो तो आप कौन मालूम है ना b1 by b b1 by b तो त्रिभुज एक रो क्षेत्रफल बाय त्रिभुज दुई रो क्षेत्रफल इज इक्वल टू कौन हो गला h1
b1 by b2 b1 by b2 एक बार कौन जाने जब भी दूसरी त्रिभुज उच्चता समान हो जाए दूसरा त्रिभुज उच्चता समान हो जाए h1 is equal to h2 हो जाए दूसरी त्रिभुज की उच्चता समान हो जाए ताले समानांतर क्षेत्रफल का अनुपात समानांतर को भूमि का गर्भ का अनुपात से समान हो बुझला यदि दूसरी त्रिभुज दूसरी त्रिभुज उच्चता समान है बा त्रिभुज एक और त्रिभुज दुई रो उच्चता समान है त्रिभुज एक रो क्षेत्रफल बाय त्रिभुज दुई रो क्षेत्रफल इज इक्वल टू b1 बाय b2 b1 बाय b2 कोन ना भूमि रा दर्घ अर्थात एठा हम एगो अनुसिद्धांत सिखबा को पाइले कोन ना जदि दुटी त्रिभुज रो उच्चता समान हो तबे त्रिभुज दुटर क्षेत्रफल रो अनुपात समानांतर भूमि रो दर्घ रो अनुपात संगे समान बुझला तो अनुरूप जे देखिबा उच्चता जगह जदि को कोन करबे ना जदि भूमि दुटी समान नै छिबे उच्चता जगह रे जदी भूमि दुटी समान नै बा जोटा h1 = h2 नै दिले से जगह रे कोन करबा ना b1 = b2 नै दिले तब भूमि रे दर्घ दुटी समान तो सेही क्षेत्रफल रो अनुपात कोन होबो ना हाफ इनटू b1 इनटू h1 बाय हाफ इनटू b2 इनटू h2 तो एही हमें कौन बोलना ना जेतु हमें b1 इक्वल b2 नहीं चलते बा भूमि रा दर्घ आगरो समान बोली हमें कहि चलते त तो कोन कर परबा ना हाफ इनटू b1 इनटू h1 बाय हाफ इनटू b2 इनटू h2 तो b2 जगह में b1 मूल्य पकै तो एठे आप कर कट जइबो b1 को b1 कट जइबो आ कोन रहै h1 बाय h2 कोन रहै h1 बाय h2 तो एठे हम कह जाइबा यदि दुटी वस्तु रो सॉरी दुटी त्रिभुज रो भूमि रो दर्घ समान होए तो समानांतर क्षेत्रफल रो अनुपात त्रिभुज द्वारा उच्चता रो दर्घ रो अनुपात संगे समान बुझला यदि दुटी त्रिभुज रो भूमि रो दर्घ समान होए तबे त्रिभुज द्वारा क्षेत्रफल रो अनुपात समानांतर उच्चता रो दर्घ रो अनुपात संगे समान हो बुझला प्लान एबे में दी के अनुसंधान से सीखिले कौन कौन को लिख दऊ जे अनुसंधान दुके आप माने खातर नोट कर दे प्रथम दुईटी त्रिभुज रो उच्चता समान हेले त्रिभुज द्वय रो क्षेत्रफल रो अनुपात क्षेत्रफल रो अनुपात त्रिभुज द्वय रो भूमि रो दर्घ रो अनुपात संगे समान त्रिभुज द्वारा भूमि रा दर्घ अनुपात संगे समान अनुरूप क्रमे दुईटी त्रिभुज भूमि रा दर्घ समान हेले त्रिभुज द्वारा
क्षेत्रफल अनुपात अनुपात त्रिभुज द्वार द्वारा उच्चतार दैर्घ्यर अनुपात संगे समान बुझला पे तो दुईट अंश शिखले कौन ना दुईटी त्रिभुजर दुईट त्रिभुज उच्चता सामान है त्रिभुज द्वारा क्षेत्रफल अनुपात त्रिभुज भूमि दैर्घ्य अनुपात संगे सामान हम अनुरूप क्रमे दुईट त्रिभुज भूमि दैर्घ्य सामान है त्रिभुज द्वारा क्षेत्रफल अनुपात त्रिभुज द्वारा उच्चतार दैर्घ्य समस्त संगे सामान आपण मैं लिखि ठीक अच्छे तो आग बढ़िया वर्तमान लिखा ना
बीसी सरल रेखा पर अवस्थान करे आ समानगर एकमात्र शीर्ष बिंदु अछि जोटा कि होछि ए बी तो एठे आउट अनुसंधान आसे छि कोन ना यदि दुई बा तहिरु अधिक त्रिभुज र भूमि एक सरल रेखा पर अवस्थान करन्ति ओ समानगर शीर्ष बिंदु ए को अभिन्न होए तो त्रिभुज गुड़ी को कोन हवे ना सम उच्चता विशिष्ट हवे कोन हवे ना त्रिभुज गुड़ी को सम उच्चता विशिष्ट हवे दुई बा तहिरु अधिक त्रिभुज र भूमान एक सरल रेखा पर अवस्थान करले एवं समानगर शीर्ष बिंदु ए को अभिन्न होले त्रिभुज गुड़ी को सम उच्चता विशिष्ट हवे होचे हमर आगुरी अनुसंधान जोटा कि बर्तमान लिखिदेवी आपण मैंने खातार लिखिद दुई बा तत्वधिक त्रिभुजर भूमि मान एक सरल रेखा ऊपर अवस्थान करे एवं समानक शीर्ष बिंदु एक ओ अभिन्न हले त्रिभुज गुड़िक सम उच्चता विशिष्ट है दुई बा जतिक त्रिभुज भूमिमान एक सरल रेखा अवस्थान कले एवं समान शीर्ष बिंदु एक अभिन्न हले से गुड़िक सम उच्चता विशिष्ट है ठीक अच्छे ये गोटे अनुसिधान तो आज आम ये पाठ रखा परवर्ती आम परवर्ती कालांश देखा आगे पढ़ा कौन अच्छे आगे तो जहाँ भी आज किसी पढ़ा जा तो आपे पढ़े ठीक अच्छे नेक्स्ट क्लास में देखा कौन अच्छे आगे उपवाद्य उपवाद्य एक जोटा आस प्रथम तो आगामी क्लास उपवाद्य एक विषय आम पढ़ा उपवाद्य एक कौन से विषय जाना तो आज ये रखा ठीक है।